गाइस, मैं हूँ सुशील पटेल और आज मेरा फर्स्ट ब्लॉग है। तो आज बिलासपुर में हूँ और हम लोग जा रहे हैं कनान pendari, जो जहाँ हम लोग मिलेंगे। तो चलिए मिलते हैं कनान pendari में। तब तक के लिए आ गए हैं कनान pendari, हम देख सकते हैं। और यहाँ पर हम लोग को टिकट कराना है।
पिंडारी का भ्रमण कर लिया है। और आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ कमेंट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। धन्यवाद।